कि ये बिल्कुल उनकी परीक्षा भी हो चुकी थी फिर भी उन्होंने उनको वनवास भेज दिया. अच्छा, इसके ऊपर जरा क्लियर करिए ये कैसा अन्याय हो गया या अन्याय है. I will act as a translator also. Oh, okay. Because a lot of people don't understand Hindi. So, for benefit for those who understand the language Hindi, Swamiji asked what subject should I speak on. So, uncle have started saying the subject. But it is better if it is in English. Let me make it the question clear whether it comes in English. Because auntie doesn't understand English at all. So we'll make it a little bit, and he also will make it the benefit. So both the two people don't understand. So I'll keep converting. No, you don't. I'll make Hindi and English. Okay. So the question is asked is that uncle has asked a question that one question has been disturbed, which has been disturbing him in the story of Lord Ramayana, of Lord Rama, is that Lord Rama is called as a person. Most idealistic person in the universe. He's following everything right. So he's in embodiment of righteousness, right conduct, right decisions. If a person of that kind, on what basis he has sent his wife out of the kingdom just on the hearsay from the people gossiping about how she, after having stayed in the Lanka with the away from the king, how he has accepted him and why is he there? Just on the basis of hearsay, when he believed that she is 100% pure, there is nothing impurity in her. On what basis has he, a person who is embodiment of righteousness, has taken that decision? That is the question. So I will hand it over. Too hard. Thea, come help me. Come. Yes. Thea. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshwara, Guru Sakshat Param Brahma, Tasmai Shri Gurave Namaha, Tasmai Shri Gurave Namaha, Tasmai Shri Gurave Namaha. I will speak in Hindi also, English also. I will repeat the Hindi, Delhi style. You know what is Delhi style? If they say, "Arey, tu kya kar raha hai? Arey, what are you doing?" Oh, main khana kha raha hu. I am eating. So they will say Hindi also, English also, and that is the Delhi style. So I'll do it that way today. And Bombay style is different. Bombay style is different. Okay. So whichever comes first, don't worry. You will get the translation afterwards. See, you can approach this topic. There's no answer, perfect answer for this. Iske liye koi pakka uttar nahi hai. But you can look at it from different angles. When you can, आप उसको अलग अलग नजरिए से देख सकते हैं इस शंका को, to this doubt. First thing is कि रामचंद्र जी has come on this planet, has taken अवतार for what purpose? Why भगवान रामचंद्र जी ने इस पृथ्वी पर किस लिए अवतार लिया है? Is it for maintaining a family life or is it to establish righteousness? हैज रामचंद्र जी इधर आए हैं धर्म की संस्थापना करने के लिए या अपनी गृहस्थी चलाने के लिए? पक्की बात है, सही है ना? तो अगर इफ वी आर क्लियर दैट भगवान रामचंद्र जी इज अ इनकार्नेशन ऑफ द लॉर्ड, कि वो भगवान के अवतार हैं, तो उनको तो अपने कार्य करना है ना. ही हैज टू डू हिज वर्क. और उनका काम क्या है? मर्यादा पुरुषोत्तम, ही इज द राइचियसनेस इनकार्नेट. देन हिज जॉब इज कि इन अंडर एनी सर्कमस्टांस, किसी भी परिस्थिति में उनको धर्म की संस्थापना करनी है. ही हैज टू मेंटेन एंड बी राइचियस इन स्पाइट ऑफ वॉट एवर कम्स. ही हैज टू टेक द बिटर पिल, चूर्ण की गोली खानी है उनको, और उनको धर्म की स्थापना करनी है.
दूसरी बात एक तरीके इस तरीके से देख सकते हैं, जब दूसरी तरह से देखो, रामचंद्र जी ने बोला उनको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, ड्रामा करने के लिए उन्हें बहुत रोए हैं, सीता को भी कोई प्रॉब्लम नहीं, उसने भी ड्रामा किया अच्छी अच्छा खासा कि अरे मेरे को छोड़ के मेरे को क्यों बोल रहे हो, मैं चली जाऊंगी, ये ऐसे मेरे को छोड़ना नहीं चाहिए, उसको भी दुख हुआ। अब जब व्हेन आई एम सेइंग इन इंग्लिश नाउ दैट इफ ही रामचंद्र जी इज अ लॉर्ड ही हैज गॉट नो प्रॉब्लम बाय टेकिंग दिस डिसीजन बट ही इज डूइंग द ड्रामा। सी व्हेन वी से राम, व्हाट इज द स्टोरी ऑफ रामा, इट इज राम लीला, कृष्ण लीला। तो लीला क्या होती है, ये बच्चे की लीला है, बच्चे ने अगर माँ को थप्पड़ मार दिया क्या आप बुरा मानोगे उस बच्चे के लिए, विल यू फील बैड इफ द चाइल्ड स्लैप्स द मदर। लीला मीन्स स्पोर्ट, लीला मतलब खेल, खेल में सब कुछ चल रहा है और हमने उनके जीवन को सीरियस बना दिया है उनका तो सब खेल चल रहा है। राम लीला मीन्स स्पोर्ट एंड राम एंड सीता दे आर प्लेइंग विद ईच अदर, दे आर द मदर एंड फादर ऑफ दिस क्रिएशन। तो ये नजरिया, दिस व्यू पॉइंट यू शुड नेवर फॉरगेट। तो अब दूसरी बात देखो, रामचंद्र जी हैज सेंट सीता, सीता जी हैज एग्रीड टू गो, हु आर वी टू कंप्लेन दैट वाई रामचंद्र जी सेंट एंड वाई सीता जी के ऊपर बहुत अत्याचार हुआ। ये सब अभी आजकल हमको सोचने की कैपेसिटी हमारी बढ़ गई है, हम सोचते हैं कि हम इंटेलिजेंट हैं, मतलब इंग्लिश में वी थिंक वी आर वेरी इंटेलिजेंट एंड वी थिंक वी आर इंटेलेक्चुअल्स। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट एनी वन हियर बट इन जनरल द सोसाइटी एंड दे फील दैट आस्किंग क्वेश्चंस इज अ साइन ऑफ इंटेलिजेंस अबाउट एनीथिंग, अबाउट द स्क्रिप्चर्स ऑल्सो। नो, आस्किंग क्वेश्चंस इज अ साइन ऑफ इग्नोरेंस, आस्किंग क्वेश्चंस इज नॉट अ साइन ऑफ इंटेलिजेंस। प्रश्न पूछना अकलमंदी की बात नहीं है, प्रश्न पूछना क्या बोलते हैं अज्ञान की बात है कि हमको समझ नहीं आया, तो इसमें अकलमंदी क्या हुई, जिज्ञासा। पर जिज्ञासा हमें होनी चाहिए आत्म तत्व की, प्रभु की, उन्होंने ऐसे क्यों किया, अरे लीला है, लीला लीला के लिए कोई लीला का लीला के जो लीला होती है उसके ऊपर कभी प्रश्न नहीं किया जाता, हम कभी प्रश्न नहीं करते ये बच्चा जो लीला कर रहा है अभी, वी डू नॉट क्वेश्चन द एक्शंस ऑफ द चाइल्ड, इट्स अ प्ले। सो इफ इट इज द स्पोर्ट ऑफ द लॉर्ड, इट इज द लीला ऑफ द लॉर्ड, देन वी शुड नॉट आस्क क्वेश्चंस, वी शुड एक्सेप्ट दैट उन्होंने किया, स्टोरी ओवर, आवर फोकस शुड बी द लॉर्ड, अपना ध्यान जो है सिर्फ प्रभु के ऊपर लगना चाहिए, बाकी सब लीला करके समझ लो। अब इस दुनिया में हम सोचते हैं हमको सब कुछ समझ आता है, लेकिन मैं अगर आपको भी बताने लगूँ तो आपको कुछ भी समझ नहीं आता इस जीवन में। आई एम टेलिंग देम दैट इफ यू थिंक दैट यू कैन, यू आर अंडरस्टैंडिंग दिस लाइफ, यू हैव नॉट अंडरस्टूड एनीथिंग। इफ आई स्टार्ट टेलिंग नाउ वन एग्जाम्पल आफ्टर अनदर, यू विल से सडनली यू विल फील डिप्रेस्ड, नथिंग इज इन योर कंट्रोल, everything is changing and you think you are smart, that you are, your life is under your control, your child listens to you, your wife listens to you or husband listens to you, aise kuch nahi hai, sab actually sab kuch leela chal rahi hai। teesri baat, ye dusra ho gaya, leela ki baat ho gayi, teesri baat, aaj wo kaun sa yug tha, wo treta yug, त्रेता सत्य युग में, इन द सत्ययुग देर वॉज एब्सोल्यूट राइचियसनेस, एवरी ह्यूमन बींग वॉज राइचियस, हर एक कोई सत्यवादी था। त्रेता युग में थोड़े से कम, द्वापर युग में और कम, फिर दुर्योधन, दंतवक्र, कम से ये सब आ गए। हर युग में गलत लोग हुए, हर अवतार में भगवान ने किसी ना किसी को मारा है, ठीक है ना, वाई, बिकॉज देर वॉज the forces of positive and negative are always equal, बुरे और अच्छे हमेशा equal रहते हैं दुनिया में। तो हर, हमने कहा कि हर अवतार में भगवान ने किसी ना किसी बुरे को मारा है, वैसे ही अब द्वापर आ गया, उस समय ये सब थे दुर्योधन, कंस, अब कलयुग में कौन है, अभी तो, अब आप कहोगे अभी तो कोई पैदा नहीं हुआ
क्योंकि भगवान ने अवतार नहीं लिया. यू विल से हु इज देयर इन हु इज द बैडी इन कलयुग. नोबडी हैज बीन बोर्न येट. तो हो तो गया है, ये सारे वर्ल्ड में चल रहे हैं. वो भगवान तो, भगवान क्यों नहीं आए अभी तक? क्योंकि वो एक जो कंस था वो हम सब बन गए हैं. मजाक करके लो, कलयुग में द नेगेटिव थिंकिंग, राइचियस थिंकिंग हैज बिकम डीजनरेटेड कंप्लीटली. उसका सत्यानाश हो गया. कोई भी सच बोल के राजी नहीं है. पॉलिटिशियंस ले लो, बिजनेसमैन ले लो, कोई आम आदमी ले लो, कोई सच बोल के राजी नहीं है. तो जैसे जैसे समय बढ़ता जा रहा है सत्यता कम होती जा रही है. यहाँ तक कि सन्यासी लोग भी झूठ बोलते हैं. कोई सन्यासी सच नहीं बोलता, सब पैसे के पीछे पड़े हुए हैं. देखो, तो अब हम रामचंद्र जी की बात आते हैं. रामचंद्र जी के समय, इफ इट वॉज त्रेता युग, इट वॉज द फर्स्ट युग आफ्टर सत्ययुग, एंड ही हैज कम टू इस्टेब्लिश समथिंग. एक पर्पज है उनका, एक लक्ष्य है उनका. और उस जर्नी में, उस क्या कहते हैं जर्नी को, क्या बोलेंगे, यात्रा में, उस यात्रा में, उनकी जीवन यात्रा में, जहां पे भी आप सोचते हो, अभी मैं एक उदाहरण देता हूँ. आप सोचते हो कि सीता जी जब अपहरण करके ले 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 जा गई रावण ने, उसके बाद रामचंद्र जी रोए, ठीक है ना? पर हुआ क्या था एक्चुअली? क्या जो पवित्र सीता है, क्या उसको रावण हाथ भी लगा सकता था? नहीं लगा सकता था. सीता जी वॉज सो प्योर दैट रावण कुड नॉट इवन टच हर. देन हाउ डिड ही एबडक्ट हर? हाउ डिड ही एबडक्ट हर? Because she went through, in the Bharadwaj ashram, she went through a transformation. And she left her original body in the Bharadwaj ashram and a hologram came out. And that Ramchandra ji was going around with. Isiliye, jab Ravan ko marne ke baad, jab Ramchandra ji wapis jate hain, wo fir Bharadwaj ashram mein rukte hain. Aur uske baad wapis Ayodhya jate hain. If you read the Ramayana. Kyun? Again he has to get back the original. He has to get back the original. See, in fact, it was not getting back the original, it was thanking Bharadwaj Muni. Original aati hai jab Agni Pariksha hoti hai. To usme hologram chala jata hai aur original Sita comes back. See, par hum bolte hain woman power, why the ladies have to go through the Agni Pariksha, why Ramchandra did not go through Agni Pariksha. अरे पर यू डोंट नो द सीक्रेट बिहाइंड द होल थिंग. उसके पीछे जो रहस्य है वो तो आपको पता नहीं. आप सिर्फ उस एक एक इवेंट को देख रहे हो और उसके ऊपर टिप्पणी कर रहे हो. तो उतनी बात पूरी नहीं है ना. तो उसी तरह से रामचंद्र जी को जब धर्म की संस्थापना करनी है, तो अगर एक आदमी, उनका अयोध्या मतलब क्या थी? अयोध्या का मतलब क्या है? जहाँ पे युद्ध, युद्ध किस जगह पे होता है? युद्ध वाचा मनसा वाचा कर्मणा, तीन जगह पे. कि विचार से युद्ध ना हो, यानी फ्रिक्शन ना हो किसी के साथ, वाचा से फ्रिक्शन ना हो, और अपने कर्मों से भी फ्रिक्शन ना हो. आई एम सेइंग दैट यू हैव वॉर एट मेंटल, स्पीच एंड बॉडी लेवल. दीज आर द थ्री प्लेसेस वेयर कर्म हैपन्स. You are thinking, that is an action, speech is an action, and bodily action is an action. So Ayodhya is that city where there is no war possible, there is no friction possible, everyone is living wonderfully. But do you know, according to history, how many years did that, was that maintained? Only 12 years. Only 12 years. After 12 years, Sita was sent away. So if friction began, you can lie, nature is made up of two opposites. You can never have only good, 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 good throughout. Very, very difficult. Even in Satyug, when everything was good, you had Rakshasas, which were more powerful than Kamsa, isn't it? So life, the phenomenal creation, it has to balance itself. So here, for 12 years, he was able to maintain. Ram and Sita were supposed to live together
happily, joyfully, ruling the kingdom, loving with each other, everyone loving them, they loving the whole kingdom. But any given moment, kisi bhi kshan, Ramchandra ji pehle Ayodhya Nagari ke pita the, uske baad pati the. Ye unko clear tha. You understood? That Ramchandra ji was first the father of the nation, and secondary definition of his is, I am the husband. Normal man, husband is the first position, everything else is secondary, isn't it? This is where our thinking goes wrong. Hamare vichardhara idhar galt ho jati hai. Ki unka laksha kya tha, uddeshya kya tha? Jagat pita ya Ayodhya ke, sab jano ke pita. Kyunki unke hriday mein ki raja ek pita saman hona chahiye. Ye unki apni definition thi, unhone khud decide kiya tha. See? Aur hum unko hi challenge kar rahe hain ki bhai aap aise kar rahe ho. To agar us Ayodhya Nagari mein ek aadmi dhobi apni patni ko accept nahi karta hai, he does not accept his wife because she has gone to his her brother's place. पर वो बोलता है कि मैं रामचंद्र नहीं हूँ, I am not रामचंद्र जी, who takes the wife back even after 1 year being with another man. अब वो उसकी गलत बात है, पर आप अपने मन में देख लो, how many time you can think only good thoughts? How long? Sometime corruption will take, कुछ दुर्विचार कभी ना कभी तो आपके मन में आएंगे ही आएंगे. कितने दिन तक? अब 12 साल की पीरियड था, इट वॉज अ लॉन्ग टाइम की पूरी सिटी, पूरा ही नगरी एकदम अच्छे विचारों के साथ जी रही थी. कभी ना कभी तो करप्शन आना ही है ना. इट इज द नेचर, ये प्रकृति का नियम है. हर चीज, समंदर कभी भी शांत नहीं रह सकता और कभी भी सिर्फ लहरों के साथ नहीं रहता, कभी शांत हो जाएगा कभी लहरें आएंगी. तो ये हमको हमारा जो विचार है वो और अपना मन खुलना चाहिए कि पूरी पिक्चर को देखो, रादर देन जस्ट वन इवेंट, सिर्फ एक क्षण पूरी रामायण में. ठीक है, तो अभी तीसरा हमने क्या बोला कि रामचंद्र जी जगत पिता हैं, वो पूरे अयोध्या नगरी के पहले पिता हैं, बाद में पति हैं. और पिता का काम क्या है कि उनके जितने भी बच्चे हैं उनमें कोई अगर गलत फहमी हो गई है उसको ठीक करना है. एंड ही उसने कहा अगर कुछ गलत फहमी है, मतलब उन्होंने अपने ऊपर ले लिया कि मैं अच्छा राजा नहीं हूँ, फिर मैं अच्छा पिता नहीं हूँ. सो ही सेड इफ देर इज अ मिसअंडरस्टैंडिंग इन द चिल्ड्रन, मीनिंग ऑल द सिटीजन्स ऑफ द अयोध्या सिटी, देन रामचंद्र जी थॉट दैट समथिंग इज रॉन्ग विद मी, नॉट विद द पीपल. इफ पीपल आर एबल टू कमेंट लाइक दिस, they are commenting only because they are looking at me. So, in my character there is a fault. He is not saying ki people are at fault. Yes, it must have hurt him, no doubt, but he is Bhagwan. He has come here to teach us a lesson. Wo aaye hain is prithvi pe humko ek sabak sikhane ke liye. Ki agar kya agar aapko 10 log aapke biwi ke bare mein kuch bol dein, kya aap biwi ko chhod doge? You will not leave your wife. आप अपनी बीवी को नहीं छोड़ेंगे, आप जितने मर्जी सत्यवादी हो, पर उसके लिए जिगरा चाहिए. उसके वी नीड करेज फॉर दैट, टू लीव अवर नियर एंड डियर वंस फॉर द ग्रेटर गुड. सी, महात्मा गांधी, ही लेफ्ट हिज वाइफ एंड सन इन गुजरात, देन ही बिकेम फादर ऑफ नेशन, देन ही कुड वर्क फॉर द नेशन. But if he was, no, first, my first job description is I am the father and I am the son, then taking care of the freedom struggle, that will come. He could never have succeeded. So sacrifice is required. Tyag chahiye. Tyag ke bina kuch nahi hota jeevan mein. Aur yahan pe Ramchandra ji has done the biggest tyag. Sabse bada tyag diya hai. Apne niji jeevan mein. Aur wo kya tyag hai? Apni patni ko. Ki मेरे बच्चों में से एक ने बोला कि ऐसे बोला, नहीं, आई विल नॉट एक्सेप्ट दैट, सीता मस्ट गो. एंड दे टॉक टू ईच अदर, दे सेड फाइन.
अब ये बात अंदरूनी बात है, हाउ आप दोनों के बीच में कुछ गुफ्तगू होती है, आप क्या सारी बातें अपने बच्चों को बता देते हैं? नहीं बताते ना, आप दोनों में होती है आप बता देते हो, आपके मन के अंदर कुछ कुछ चल रहा है आप सबको बता देते हो? नहीं बताते ना। अब रामचंद्र जी और सीता जी ने क्या अपने आपस में गुफ्तगू कर ली, हमको क्या पता? लक्ष्मण को भी नहीं पता, उन्होंने सिर्फ आदेश दिया, लक्ष्मण टेक सीता, उसको जंगल में छोड़ के आए। लक्ष्मण को पता नहीं दैट दे हैव अ पैक्ट। यू थिंक रामचंद्र जी डजंट नो दैट शी इज प्रेग्नेंट? ओनली सीता जी नोज दैट शी इज प्रेग्नेंट। इट इज नॉट पॉसिबल। नाउ हियर कम्स द लेसन। चिल्ड्रन शुड ऑलवेज बी बॉर्न एंड रियर्ड इन डिफिकल्टीज, नेवर इन ओपुलेंस, नेवर विद एवरीथिंग अवेलेबल। Then they shine. When they struggle through life, they shine. And what is the best place? Here in the palace, sab kuch hai, paisa hai, naukar hai, chakar hai, there are servants, there is money, there is, everything is available. You have to just call and it's available. What will, look at Buddha, he had everything. What happened to him? He went away, he left everything and went away, isn't it? To find the meaning of life. So Ramchandra ji and Sita ji, they both within themselves, in their secret meeting, they know that what is the best. He knows that she is pregnant, she knows she is pregnant, and she is sent to the forest, and then they had dramatized a little bit. She was in the jungle all by herself, moving around here and there, and nobody. It's just Leela, it's a story. You have to add some spices. And then Valmiki ji finds her and takes her to the ashram. What better place for a prenatal education? What better place? Look at Prahlad when he was in the womb of Kayadu, who Indra Bhagwan was going to pulling her by her hair because he wanted to kill the baby in the womb of the mother. And Narad ji comes, he says, does it look nice if you, the king of heaven, does act such a heinous crime? Aisa, samajh aa gaya? Aapko samajh aa gaya? Nahin. Indra Bhagwan ne Kayadhu, jo Hiranyakashyap ki biwi thi, uske garbh mein kya tha? Prahlad tha. To Hiranyakashyap patapasya karne gaya tha. To usne baal pakad ke pure शहर को तहस नहस करके उसको बाल से खींच के आकाश मार से लेके जा रहा था कि कहीं ले जाके इसके बच्चे को मैं मारूंगा तो इसकी आगे की परंपरा ही खत्म हो जाएगी। पर नारद मुनि आते हैं और उस कायाधु को he takes her to her his आश्रम एंड दैट प्रहलाद दैट वो बच्चा जो गर्भ में था बचपन से भगवान ओम विष्णुवे नमः ओम विष्णुवे नमः ओम नारायणाय नमः बचपन से सारे शास्त्र सारे भागवत सब सुन रहा था और जब वो पैदा होता है ही इज अ डिवोटी ऑफ द लॉर्ड बाय बर्थ। दिस इज प्रीनेटल एजुकेशन। लव कुश द चिल्ड्रन ऑफ रामचंद्र जी व्हाट डिड दे हियर व्हाट डिड वाल्मीकि टीच देम? वाल्मीकि जी ने उनको क्या सिखाया बचपन से? रामलीला। द ओनली स्टोरी दे न्यू वॉज रामलीला। उस समय तक जब तक कि सीता आश्रम में आती है तब तक की पूरी रामलीला दे न्यू हनुमान दे न्यू सुग्रीव एंड दे हैव टू गो टू द फॉरेस्ट टू कलेक्ट फूड फल वल दे हैव टू वर्क हार्ड देर नो फैसिलिटीज देर नो मनी। जब बच्चों को कुछ नहीं होता और उनको स्ट्रगल करना होता है आप अपने जीवन को देख लो जो सब अभी यहाँ पे जो आपके पास इतना शान और शोहरत है। जब हमने शुरू किया था जीवन तब हम क्या थे? कुछ भी नहीं थे, मिस्टर नोबडी। बट वी हैव स्ट्रगल्ड वी हैव वर्कड हार्ड वी हैव स्टडीड वी अप्लाइड फॉर इमिग्रेशन वी केम हियर वी स्ट्रगल्ड हियर आल्सो एंड ओवर द इयर्स नाउ वी कैन से ओके समबडी इमटीरियल समबडी बट वी कैन से दैट वी हैव डन वेल एंड नाउ इट्स टाइम टू रिलैक्स एंड टेक द नेम ऑफ द लॉर्ड इजंट इट। वी आर नॉट इन स्ट्रगलिंग मोड राइट नाउ। But why has this success come? Because we struggled in the beginning.
those who do not struggle in the beginning, they have to struggle afterwards. You have to struggle somewhere. So it's better that you struggle in the beginning. And just like a diamond, it has to be polished, it has to be, the coal has to be taken out, it has to, and it may complain that mere ko tang kiya ja raha hai, I'm getting troubled to go through this process. But in the end, everyone wants it, isn't it? उसी तरह से जब हम तपस्या कर, ये तपस्या है जो अपने ड्यूरिंग द यंग एज व्हेन देर इज डिफिकल्टीज देर इज इवन इफ यू हैव द मनी डोंट शो इट टू योर चिल्ड्रन दिस फॉर यू डोंट गिव देम एवरीथिंग दैट दे वांट दे मस्ट लर्न हाउ टू हियर नो इन टुडेज सोसाइटी टुडेज प्रॉब्लम विद चिल्ड्रन इज दे डोंट नो व्हाट इज नो They say it and parents, out of guilt, they produce it straight away. Grandparents. आपकी पिटाई होनी चाहिए. Grandparents are allowed to spoil them. But parents have to take that present and hide it. When you are grown up, you will get it. That's exactly what happened. That's how it has to happen. Because knowledge gets transferred to children through grandparents. The mother Sita did not give knowledge to Lav and Kush. Valmiki ji gave knowledge to Lav and Kush. Mother Kayadhu did not give knowledge to Prahlad. Narad Muni gave knowledge to Prahlad. Culture gets transferred from first to the third generation, not by parents. Parents are too busy surviving. And that is our life, that is how it used to be. जब चिल्ड्रन बच्चे घर पे हैं ग्रैंड पेरेंट्स उनको देख रहे हैं माँ बाप अपना काम पे लगे हुए हैं ठीक है प्यार ग्रैंड पेरेंट्स विल लव द चिल्ड्रन मोर देन द पेरेंट्स क्योंकि उनको बदला लेना है इसने मेरे को बहुत तंग किया अभी मैं इसको बिगाड़ता हूँ ये बच्चे पेरेंट्स को तंग करेंगे सो इन दिस वे And that is why, अगर आप देखेंगे लव कुश को आप देखेंगे जो उनकी परवरिश हुई how they were nurtured and educated by Valmiki ji, they were able to defeat every one of the great warriors of that time. Everyone. रामचंद्र जी के तीनों भाइयों को उन्होंने हरा दिया हनुमान जी को बंदी बना लिया सुग्रीव उग्रीव आए सबको हरा दिया सबको मूर्छित कर दिया रामचंद्र जी आए उनसे भी नहीं डरे उन्होंने उनको पता है कि यह राम है लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता वी आर रेडी आपके सामने एक चोर आएगा तो रू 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 रा भागोगे इफ देर इज वन थीफ और समवन विद नाइफ रनिंग इन फ्रंट ऑफ यू ही इज गोइंग हिज वे बट यू विल गेट अफ्रेड एंड रन द अदर वे इजंट इट बट दोज टू स्मॉल किड्स एट सेवन और एट ईयर्स ओल्ड दे वर रेडी टू चैलेंज राम ऑल्सो And they have, what do you call, made all the great warriors unconscious. They have captured Hanumanji. See? This option is available for every child. For every child. But if parents have to be ready. Parents have to create that environment. Grandparents have to create that environment. प्यार दो पर साथ साथ ज्ञान या भक्ति या यू नो श्रद्धा भगवान में क्योंकि बच्चा तो क्या है ही इज एन एम्प्टी बुक उसके अंदर कोई भी क्या कहते हैं मेमोरी को क्या बोलते हैं याददाश्त उसकी कोई उसमें कोई याददाश्त तो है ही नहीं खाली किताब है अब उसको भरना है तो किन विचारों से भरते हो ये मत कर वो मत कर ऐसे मत कर वैसे मत कर बैठ जा उठ जा इससे इन चीजों से उनको भरोगे वो तो वैसे ही सीख लेगा आप सब कितने हम फैमिलीज में आपके बच्चे का पता नहीं वो तो अब इंग्लिश भी बोलती होगी हिंदी भी बोलती होगी शी मस्ट बी स्पीकिंग इंग्लिश एंड हिंदी बोथ इज़न्ट इट एंड एटलीस्ट अंडरस्टैंडिंग आई हैव सीन किड्स हु आर ओनली 3-4 ईयर्स ओल्ड दे स्पीक तेलुगु दे स्पीक तमिल दे स्पीक इंग्लिश एंड सम एंड हिंदी Because grandparents are speaking in one language. Father speaks only in Telugu. Mother speaks only in Tamil. School and creche only English. So he is learning all of them.
It's only when they grow up, I don't want to speak this, I don't want to speak that. But that ability is there. And you have, it is not one unique child, it's every child can do that. Then what happens as he grows up or she grows up? Conditioning. Conditioning. So as parents, as our as grandparents, it is our responsibility not to condition them. Always talk in such a way that their mind expands, their ability unfolds. See? And this Ramchandraji and Sitaji knew. Fourth point now. Fourth point. Teen point ho gaye, ab chautha. Bhagwan ko apni leela to complete karni hai na. He has to complete his leela somehow or the other. Her every incarnation completes their journey somehow. Krishna leela kaise khatam hui? Sare yaad ho, they killed each other, ek dusre ko maar ke, wo dandi se samundar ki jo reed hoti hai, ghaas hoti hai, usse maar mur ke sab mar gaye. और उसका एक टुकड़ा किसी एक शिकारी ने कृष्ण भगवान को उनके पैर पे मार दिया, तीर मार दिया, लीला खत्म हो गई. तो रामचंद्र जी को भी तो अपनी लीला कंप्लीट करनी है. अब उसके लिए कुछ तो स्टोरी बनानी पड़ेगी ना, अपने आप थोड़ी ना हो जाएगी. वो तो भगवान है, वो तो कभी मरते नहीं. पूरी पिक्चर देखो, सिर्फ एक आप उनको अपनी तरह मत समझो, पूरी पिक्चर देखो. तो भगवान को कोई उद्देश्य चाहिए, कोई रीजन चाहिए कि यह लीला कंप्लीट हो जाए, सम रीजन टू कंप्लीट दिस इनकार्नेशन. तो ये सब होते होते होता क्या है आखिर में, कि सीता जी कहती हैं कि मैं बहुत हो गया ड्रामा. हर लाइफ में हर गृहस्थी में ड्रामा होता ही है, उधर भी ड्रामा हो गया. रामचंद्र जी कहते हैं, अच्छा माय डार्लिंग, आई लव यू वेरी मच, लेट्स गो बैक एंड लिव हैप्पीली एवर आफ्टर. सीता कहती है, बहुत हो गया, अब मैं जा रही हूँ. ना सीता से इनफ इनफ ऑफ टॉर्मेंटिंग मी. अब ये बोलने के लिए बोलता है, योर वाइफ ऑल्सो मस्ट बी टेलिंग यू. ऊपर से कुछ भी बोले, हृदय तो आपके लिए ही है ना. तो ऊपर से बोलती है कि इनफ नाउ, आई एम गोइंग बैक टू माय मदर. Every woman, whenever she gets angry with the husband, she wants to go back to the mother only. Maike. What is Maike of Sita? कहाँ से आई थी वो? धरती माता से. तो अपनी माता को बुलाती है, धरती माता आ जाती है, ले जाती है. Story over. Story over. रामचंद्र जी सोचते अब मेरा अब मेरा अब हम जी कर क्या करेंगे, जब दिल ही टूट गया. तो वो भी क्या कहते हैं शरीर में अपने अपनी अपनी लीला खत्म कर दे, समाधि ले लेते हैं. तो कोई तो उद्देश्य चाहिए ना स्टोरी ओवर करने के लिए. अब हमको लगता है, अब देखिए अपनी प्रॉब्लम क्या है. आवर प्रॉब्लम इज कि हमको, अरे रामचंद्र जी कैसे मर सकते हैं, कैसे अपनी जीवन लीला खत्म कर सकते हैं, हम उनको क्या और ज़्यादा क्यों नहीं जी सकते थे. अरे नहीं जिए, उनको पता है कि उनकी लीला कितनी चलनी चाहिए और कितनी नहीं चलनी चाहिए. हम कौन होते हैं उनके ऊपर क्या कहते हैं टिप्पणी करने के लिए कि उनको ऐसे जीना चाहिए था, ऐसे नहीं जीना चाहिए था. तो ये जो स्टोरी तो हमको सामने दिखती है, लेकिन उसके पीछे का जो रहस्य है वो हमको पता नहीं है. और हम रामचंद्र जी को और सीता जी को अपनी आंखों से देख रहे हैं. कौन सी आंखों से? मनुष्य की आंखों से. हम ये भूल जाते हैं कि रामचंद्र जी और सीता जी, दे आर भगवान एंड भगवती. वो आम आदमी और औरत नहीं है. तो उनके जो कर्म है, उनकी जो लीला चल रही है, उसके ऊपर प्रश्न पूछने के लिए हमारे को किसी ने अभी तक अथॉरिटी दी नहीं है. हाँ, ये बात ठीक है कि हमको समझना चाहिए, और इसलिए आपने पूछा. तो ये चार पॉइंट्स आप याद चार एंगल से आप उसको देख लीजिए. सबसे बड़ा पॉइंट है कि भगवान राम और माता सीता, ये दोनों भगवान और देवी के अवतार हैं. तो उनका उद्देश्य कुछ बड़ा ही होगा, और वो जो कुछ भी करते हैं अपने जीवन में, वॉट एवर दे डू इन देयर लाइफ, इट मस्ट बी राइट इंस्टेड ऑफ फाइंडिंग फॉल्ट विद देयर एक्शंस. इससे अच्छा कि हम उनकी जीवन लीला से में गलतियाँ ढूंढें. हमको देखना है कि भाई इसका उद्देश्य क्या है और इससे हम क्या सीख सकते हैं.
हमको अपनी दृष्टि ऐसी होनी चाहिए कि what we can learn from the life of Ram and Sita, not judge their actions. पर हमारे को आदत पड़ गई है प्रश्न पूछने की. हम उपनिषद के बारे में भी प्रश्न पूछ लेते हैं, कृष्ण लीला के भी बारे में, पर हाउ कैन कृष्णा 16,000 बीवियों के साथ कैसे जी सकता था. अब ये कोई प्रश्न है, तुम उसे सीखो यार. उसको किस लिए बताया भगवान को कि भगवान के पास 16,000 से प्लस वाइफ है, कि वो उनको उनसे शादी करके भी खुश था. तुम एक से भी खुश नहीं हो. एक को दूसरी तरफ से ले लो, वो उन सबको संभाल सकता था, सबको खुश रखता था. तुम एक को भी संभाल नहीं पाते. सो योर एंगल ऑफ इंटरेक्शन, जो उस जो कहानी हमारे सामने आई है रामलीला या कृष्ण लीला की, उसका जो एंगल ऑफ इंटरेक्शन है वो हमको चेंज करना है. हमको हमारा उद्देश्य यही होना चाहिए कि ठीक है, मेरे को समझ नहीं आ रहा कि क्यों ऐसे हुआ, लेकिन मेरे को इसमें कुछ तो रहस्य होगा. क्या क्या रहस्य है, मैं कहाँ, मेरे में कहाँ कमी है कि मैं समझ नहीं पा रहा हूँ ये भगवान के, ये जो भगवान ने जो एक्शन की. तो इस तरीके करने से, इस एंगल क्या कहते हैं, इस सोच की वजह से हमारा उद्धार ही होगा. पर हम अगर कहीं उन्होंने गलत किया, उन्होंने ऐसे नहीं करना चाहिए था, उन्होंने वैसे नहीं करना, फिर हम गलत रास्ते जा रहे हैं. देन वी आर गोइंग द रॉन्ग वे. दैट्स इट. थैंक यू. एनी अदर क्वेश्चन स्वामी जी? ठीक है गौरी ना. नहीं, अच्छा हुआ कि अंकल ने पूछा कि हम लोग लव कुश देख रहे थे. हाँ. थोड़ा देख रही आज तक तो थोड़ा अनइजीनेस थोड़ा होता है कि जस्ट डजंट सिट राइट, यू नो, डजंट समथिंग्स नॉट क्वाइट, यू नो, इन देयर माइंड इट्स नॉट सिंकिंग इन, अंडरस्टैंडिंग इज नॉट देयर, फेल्ट देयर इज अ लिटिल बिट ऑफ अनरेस्ट विद इट. And so it was really good. So it settled down? Yeah, it's really good. Settled it. It's really good. All, don't look at any of the adhyatmic stories as an individual. Mm. Try to get into the shoes of the God or the Lord or the Goddess and try to think. So the moment you wear their shoes, your thinking has to expand. Mm. It has to be the vision of totality. It cannot be individual anymore. Because Bhagwan has, it seems he has come down as individual, but he's functioning as the total. See, that is incarnation. Absolutely. And the thing is, with righteousness and karma, you know, when we look at something, we, you know, especially back in that age, it doesn't seem righteous now. Like you try and use your own intellect and understand how is that righteous, and it's hard to understand. But what you said about purpose, and I guess dharma, you know, maybe it's more guided by what is the purpose of that particular. Okay, person. Here be careful. I don't know. Here be careful. Dharma is the essence of anything. Hum sochte hain ki dharma is our duties. When we consider ourselves to be the body, the duty is service. Yeah. But when we consider ourselves to be the soul, jab hum apne aap ko atma samajhte hain, तो धर्म क्या हो गया? क्या धर्म हो गया फिर? अपने आत्म साक्षात्कार करना अपना धर्म हो गया. तो अपने जीवन, हम लोगों का जीवन का लक्ष्य क्या है? व्हाट इज द पर्पस ऑफ अस बीइंग बॉर्न एज अ ह्यूमन बीइंग? इज इट टू मैरी? इज इट टू हैव चाइल्ड? इज इट टू रियर देम अप? उनको, बच्चे को पैदा करना है, बड़ा करना है, शादी करनी है, फिर उनके ग्रैंड बच्चों के साथ खेलना है. यार ये तो जानवर भी करता है. तो हमारा लक्ष्य क्या है? हमारा उद्देश्य क्या है कि मनुष्य के योनि में पैदा हुए हैं? एक ही, भगवत साक्षात्कार या आत्म साक्षात्कार. सिर्फ एक ही उद्देश्य है. और अगर आप देखोगे रामायण, नाउ यू विल एकदम से दरवाजे खुल जाएंगे. रामचंद्र जी डिड नॉट गेट मैरिड बिफोर गेटिंग रियलाइज्ड. रामचंद्र जी ने जब 16 साल के थे 14 साल के थे, उन्होंने पढ़ाई अपनी कंप्लीट कर दी थी. दशरथ महाराज ने उनको, ही सेंड हिम टू गो फॉर अ राउंड इन अयोध्या, एंड ही हैड सो मच सत्संग विद वेरियस महात्माज, एंड ही केम बैक एंड ही वॉज नॉन प्लस. तब योग वशिष्ठ आती है. आफ्टर योग वशिष्ठ
all questions of Ramchandra ji are over. Unke sare prashna khatam ho jate hain. Unko atma anubhuti ho jati hai. Aur wahan pe Sita, Janak Maharaj ke udhar, udhar Sita apni sadhana kar rahi hai. She has also got realized. And then they come together. And what do? Why we have come together? Hum kyun aate hain ek dusre ke saath shaadi karne ke liye? Vasna ke roop mein. Lust, attraction. Bhagwan ko bhi attraction tha. Par kis cheez ka attraction? Both were realized masters. Sita was realized, Ramchandra ji was realized. Unko apna astitva pata tha. Sita ko apna astitva pata tha. Humko apna astitva pata hai kya? Jab umr hoti hai apni astitva janne ki, kya kehte hain, energy hoti hai, urja hoti hai, passion hota hai, us samay hum usko sara shaadi vaadi mein laga dete hain. Par us samay humko sadhana karni chahiye, padhna chahiye, aur within few years you can get come to know yourself, kyunki your mind is still not cluttered, kyunki wo gurukul system waisa tha. And in an uncluttered mind you can come to know the truth very quickly if the teacher is correct, is the right one, is able to guide, and he will guide only if you are available. Aur uske baad do raste the sabke liye, ya to sanyas le lo ya shaadi kar lo. Ramchandra ji ne shaadi kar li kyunki that was what was required. Unka life ka purpose wo tha, dekho na. To kya wo sanyasi nahi ban? Parshuram ne shaadi nahi ki. Hanuman ji ne shaadi nahi ki, unka purpose kuch aur tha. See, to humko bachpan mein hi humko is marg mein lag ke apne aap ko अपने सारे जितने जो जो धारणाएं हैं वो धारणाएं मतलब convictions, we have to get the right convictions in the young age when the mind is empty. It is not all the garbage of the world has not gone in yet, and then you let that child go or that youth go, you will find out his purpose. So we are talking about dharma. Dharma is coming to know your essential nature. And Ramchandra ji knew his essential nature, Sita knew her essential nature, and then they came together. See? That is the beauty of our culture. And there is no fight between a sannyas life or a grahast life. They are absolutely, both are fine. You have to find out where you fit in. But get into that life. Get into that path with full awareness. Not because everyone is falling in love, so it's right for me to also fall in love. Fall in love with yourself first. Come to know yourself first. And then life will be lived anyway. Because if body has come to take, has been born, it has its journey. We think it is our journey. It is not our. हमारा क्या कहते हैं ये जर्नी को क्या बोलते हैं यात्रा ये हमारी यात्रा नहीं है, ये शरीर की यात्रा है. हम तो निर्लिप्त हैं, शरीर की यात्रा है. हम तो निर्लिप्त हैं, हम तो आत्मा हैं, आत्मा स्वरूप है. आत्मा की यात्रा नहीं होती, शरीर की यात्रा होती है. और जो आत्मा अपने आप को शरीर समझता है उसको जीव बोलते हैं, और वो बेवकूफ़ की तरह भटकता रहता है इधर से उधर. तो बचपन में ही अगर यूथ में टिल यूथ अगर उसको अपना अस्तित्व पता चल गया, उसके बाद तो बल्ले बल्ले धूमधड़ाका. उसके बाद फिर आनंद ही आनंद, फिर आनंद ही आनंद. देखिए तो ये है सब अपने शास्त्रों का रहस्य. ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते. ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः. हरिः ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः. हरिः ॐ. Swamiji, just before Bankaji.